नमस्कार दोस्तों। मेरा जो कंप्यूटर में आपका जो कंप्यूटर में प्रॉब्लम हो रहा है, जो कुछ टाइप आप कर रहे हो, कुछ मैं जैसे प्रदीप लिख रहा हूँ, कुछ और टाइपिंग हो रहा है, तो इसका प्रॉब्लम का सलूशन मैं आपको जल्दी जल्दी बता दूंगा, क्योंकि आप टाइम वेस्ट नहीं कर सकते हैं। मैं जल्दी जल्दी आपको बताता हूँ कि मेरा जो प्रॉब्लम है, ये जो प्रॉब्लम है आपका, वो कैसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस, इसका सिंपल सा आपका काम है। आपका जो इधर पे जो बोर्ड है, सब खेल इसका है, क्योंकि ये जो कीबोर्ड है, आप तो कुछ भी लिखते हो, जो भी लिखते हो वो आना चाहिए कि नहीं, वो आ जाता है। मगर अभी जो आप लगभग देख रहे हो, प्रदीप आप लिख रहे हो, कुछ और टाइपिंग हो जा रही है कि आप देख सकते हो। ऐसे आपका टाइपिंग जो हो रहा है, ये जो प्रॉब्लम है, ये कीबोर्ड का प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम है यहाँ पर बोर्ड का। बोर्ड में क्या होता है, आपका जो इधर पे बोर्ड है, वो इसका जो एक प्लस और एक न्यूट्रल होता है, वो न्यूट्रल में आपको एक काम करना पड़ेगा। वो जो है अर्थिंग, इसका जो और एक लास्ट वाला पेज में है, तो उसमें जो इसमें अर्थिंग, यहाँ पे आप जो तो ये देख सकते हो, जो 5 पिन है ऊपर वाला पिन, इसमें आपको अर्थिंग देना है, क्योंकि यहाँ पे मैंने यूपीएस लगा रखा है। मेरा प्रॉब्लम क्या हो रहा था, क्या मेरा यूपीएस है, वहाँ पर इलेक्ट्रिक सप्लाई जाने के बाद वो ठीक ठाक काम कर रहा था मेरा जो कीबोर्ड, मगर इलेक्ट्रिक सप्लाई आने के बाद मेरा जो कीबोर्ड, जैसे कि आप देख सकते हो, ऐसे इधर उधर से टाइपिंग हो जा रहा था। ठीक है, तो ऐसे होने के बाद मैंने एक काम किया। ठीक है, सिंपल सा काम है। इधर पे आपको जो 5 पिन है, यहाँ पर इधर पे अर्थिंग है। मैंने एक अर्थिंग नीचे से इधर मिट्टी से ले लिया हूँ। जो अर्थिंग का केबल है, आपको वहाँ पर लगा लेना है कुछ इस प्रकार से। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अर्थिंग वाला पॉइंट है। इधर पे जो पॉइंट है, 5 पिन वाला पॉइंट है इधर पे, यहाँ पर आपका करंट नहीं मरेगा। सो यहाँ पे जो अर्थिंग वाला है, ज़मीन से जो तार आया है, मैंने लेके आया हूँ। यहाँ पे सॉल्ट फोल्ड दे के अच्छे से लोहे की तार से मैं अर्थिंग लेके आया हूँ। यहाँ पे अर्थिंग दिया हूँ। जो 3 पिन का सॉकेट है, यहाँ पे जो सॉकेट में 3 पिन है, वो यूपीएस में गया है। और मैं अभी जो टाइपिंग करने वाला हूँ, जो यहाँ पे टाइपिंग करूँगा, वहाँ पे ठीक ठाक आएगा। मैं अभी प्रदीप लिख रहा हूँ, देख सकते हो, मैंने प्रदीप लिख दिया, अभी ठीक ठाक आ रहा है। क्योंकि यहाँ पर जो सारा काम होता है, वो जो अर्थिंग का होता है। ठीक है, आप इस वाला अर्थिंग को चेंज कर दीजिए, आपका जो कीपैड है वो ठीक ठाक काम करेगा। अगर आपका ठीक ठाक क्या काम नहीं करता है, तो आप समझ लीजिए आपका जो कीबोर्ड है वो प्रॉब्लम ही है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। रहता हूँ। नमस्ते। जय भारत।